हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? तो मेरे चैनल तो सब्सक्राइब करें। और मेरा नाम है अजान अली। मैं यूएस में रहता हूँ। मैंने ये न्यू चैनल बनाया है तो हम बहुत सारी न्यू जगह एक्सप्लोर करते हैं। तो हम तो सारी जगह जहाँ जहाँ हम जाते हैं। तो ये हम आए थे बोटिंग करने। 3:30 हो रही थी और टाइम क्लोज हो गया था, टाइम ख़त्म हो गया था, इसलिए हम बोट राइड नहीं कर पाए। नेक्स्ट टाइम जब हम आए थे तो हम टाइम से आए थे और हम बोट तो बाय बाय कर आ रहे थे। और यहाँ है गाड़ियाँ बहुत सारी ऐसी हुई है, बोट भी ऐसी हुई है। बोट इसलिए ऐसी हुई है क्योंकि इनका टाइम क्लोज होने वाला था, इसलिए ये ब्लॉग है। तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलना। अल्लाह हाफ़िज़।